जय हो आपकी। तो साथियों, गुरुजी ने क्या लिखा है आपके दर्शन के लिए और कैसे है आपकी जय हो। कि शिक्षा ही सत्संग है, शिक्षा दर्शन हो, बिन शिक्षा संसार में कबहु न मुक्ति हो। तो मेरे प्रेमी साथियों, क्योंकि बिना शिक्षा के कभी अभी हम भ्रम भ्रांति से दूर नहीं हो सकते, इसलिए गुरुजी ने शिक्षा का महत्व को दर्शाया। क्या लिखा है कि आपके सत्संग को श्रीमान बनाए है स्थल आलीशान। आपके सत्संग को श्रीमान बनाए है स्थल आलीशान। आपके दर्शन को श्रीमान बनाए है स्थल आलीशान। और यहाँ क्या होता है, यहाँ पर सुर छर रूप जनाते अक्षर एक एक दर्शाते। यहाँ पर सुर छर रूप जनाते अक्षर एक एक दर्शाते। आपकी क्रिया अजब महान बनाए है स्थल आलीशान। आपकी अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपके सत्संग को श्रीमान बनाए स्थल आलीशान। और क्या, अक्षर मिल नाम बनाए, वाक्य में भाव दुराए। अक्षर मिल नाम बनाए, वाक्य में भाव दुराए। आपके व्यंजन अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपके व्यंजन अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपके सत्संग को श्रीमान बनाए स्थल आलीशान। व्यंजन में आप भुलवाए, अपने में आप भुलाए। व्यंजन में आप भुलवाए, अपने में आप भुलाए। आपकी वाणी अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपकी वाणी अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपके सत्संग को श्रीमान बनाए स्थल आलीशान। और क्या लिखा है, वाणी सब रूप जनाए। क्योंकि वाणी नहीं होगी तो साथियों किसी रूप का कोई भी बखान किसी प्रकार से नहीं हो सकता। तो गुरुदेव जी ने बड़ा संक्षेप में मेरे साथियों सारी संसार का वर्णन कर दिया इस कविताई के माध्यम। वाणी सब रूप जनाए, अपने में आप लखाए। वाणी सब रूप जनाए, अपने में आप लखाए। आपकी शिक्षा अजब महान बनाए स्थल आलीशान। आपकी शिक्षा अजब महान बना
आपकी